हेलो गाइस, राम राम। आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। यहाँ पर मैंने एक आलू पुलाव की रेसिपी शेयर की है और यही उसके इंग्रेडिएंट्स हैं। अभी जो कुकर में आपको प्याज दिख रही है वो आपको गोल्डन ब्राउन करके साइड में रख देनी है, क्योंकि लास्ट में जब पुलाव आप सर्व करेंगे तो इसको उसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे तो वो और भी टेस्टी लगेगा खाने में। और ये सारी इंग्रेडिएंट्स मैंने शेयर कर दिए हैं और जैसे जैसे बनाना है वो मैंने स्क्रीन पर ही लिख दिया है। तो बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपी है और वन पॉट मील है। आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है और बहुत ही फुलफिलिंग होती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। मैंने ये कई बार और भी बनाई है और जैसा कि देख सकते हैं मैंने मेज़रमेंट भी आपको हाथ से दिखाया है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस, और यहाँ तक आने के लिए शुक्रिया। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बाय बाय, राम राम।